हाय एवरीवन। आज हम जानेंगे हियरिंग टेस्ट के बारे में। ठीक है, ये प्रैक्टिकल वीडियो है जिसमें हम थ्योरी डिस्कस करेंगे, फिर टेस्ट देखेंगे और फिर उसके बारे में थ्योरी डिस्कस करेंगे। ओके, तो हियरिंग टेस्ट के बारे में हमें क्या जानना है कि हियरिंग टेस्ट होते कौन से हैं, ठीक है, परफॉर्म कैसे करने हैं। वो बेसिक आइडिया ये है कि हियरिंग टेस्ट बेसिकली होते हैं दो चीजों को डिफरेंशिएट करने के लिए कि जो लॉस है वो कंडक्टिव लॉस है या फिर सेंसरी न्यूरल लॉस है। ठीक है, तो इस वीडियो में हम कुछ एग्जांपल डिस्कस करेंगे और आप ही पॉज कर करके डायग्नोस करना कि क्या लॉस हो सकता है। ओके, बट पहले कॉन्सेप्चुअल अंडरस्टैंडिंग जानते हैं कि आखिर हम कर क्या रहे हैं इस प्रैक्टिकल में। बेसिकली क्या है कि हम कुछ टेस्ट करके पता कर रहे हैं अबाउट टू थिंग, वन इज बोन कंडक्शन एंड अदर इज एयर कंडक्शन। एयर कंडक्शन होता क्या है, जब हम कोई साउंड वेव्स प्रोड्यूस करते हैं और वो एक्सटर्नल ईयर से मिडल ईयर से कोक्लिया में जो है फ्लूइड मूव होता है, जिसकी वजह से जो भी नर्व है हमारी, यहाँ पे कौन सी नर्व है, वेस्टिबुलो कोक्लियर नर्व। ओके, कोक्लियर नर्व। ठीक है, तो 8th क्रेनियल नर्व की प्रैक्टिकल है ये बेसिकली। अगर आपसे कोई पूछे कि 8th क्रेनियल नर्व के एग्जामिनेशन बताओ, तो 8th क्रेनियल नर्व में हम यहाँ पे वेस्टिब्यूल पार्ट को डिस्कस नहीं करेंगे क्योंकि ये होता है बैलेंस के लिए, तो उसके लिए अलग टेस्ट होते हैं। ठीक है, हम सिर्फ यहाँ कोक्लियर पार्ट की डिस्कशन कर रहे हैं जो कि हियरिंग के लिए होता है। ओके, तो ये प्योरली सेंसरी नर्व है। ठीक है, तो हम जानेंगे कि हियरिंग से रिलेटेड जो है नर्व लॉस है या फिर कंडक्टिव डेफनेस है, उसे हम कैसा पता लगाएंगे, तो उसके लिए होते हैं ये टेस्ट। ओके, तो इस हियरिंग टेस्ट प्रैक्टिकल में हमें 4 टाइप के टेस्ट का पता होना चाहिए। ठीक है, तो ये टेस्ट है रिनीज टेस्ट, वेबर्स टेस्ट, शॉबैक टेस्ट एंड एबीसी विच इज एब्सोल्यूट बोन कंडक्शन टेस्ट। ठीक है, ये होते क्या है बेसिकली, पहले रिनीज टेस्ट। रिनीज टेस्ट क्या होता है कि हम इस टेस्ट के थ्रू पता लगाते हैं कि बोन कंडक्शन ज्यादा है या एयर कंडक्शन ज्यादा है। ठीक है, अब एयर कंडक्शन क्या होता है ये तो हमने डिस्कस कर लिया कि जब एक्सटर्नल ईयर फिर ऑसिकल वाइब्रेट होते हैं, कोक्लिया में फ्लूइड हिलता है और उसके बाद नर्व जो है वो स्टिमुलेट होती है, तो इसको बोलेंगे हम एयर कंडक्शन। ठीक है, लेकिन अगर हम साउंड बोन के थ्रू प्रोड्यूस करें, वाइब्रेशन बोन में अटैच करें और वाइब्रेशन के थ्रू फ्लूइड मूव करे और फिर नर्व जो है वो स्टिमुलेट हो, यहाँ पे नर्व जो है कनेक्टेड है, वो आगे जाके हम पाथवे की बात नहीं कर रहे, वो फिजियोलॉजी ऑफ हियरिंग में सीखेंगे। ठीक है, तो अल्टीमेटली नर्व स्टिमुलेट होती है बोन की वाइब्रेशन की वजह से, तब बोलते हैं हम उसे बोन कंडक्शन। तो रिनीज टेस्ट में क्या करते हैं, हम ट्यूनिंग फोक लेते हैं और फिर हम बोन के ऊपर रखते हैं, पहले मेस्टोइड प्रोसेस में बोन के ऊपर रखेंगे। ठीक, हम देखेंगे कि हमें सुन रहा है नहीं, जब सुनना बंद हो जाएगा तब हम एयर कंडक्शन के लिए यहाँ पे लेके आएंगे ट्यूनिंग फोक को और देखेंगे ये वाइब्रेशन कर रहा है नहीं। अगर एयर कंडक्शन ज्यादा है, ठीक है, अगर एयर कंडक्शन ज्यादा है तो हम जब यहाँ पे वाइब्रेशन बंद हो जाएगी और इसे यहाँ लेके आएंगे ट्यूनिंग फोक को, तब हमें वाइब्रेशन सुनेगी अगर एयर कंडक्शन ज्यादा है तो। ठीक है, तो यहाँ पे दो चीजें पता होनी चाहिए हमें कि कौन सा ज्यादा है, एयर कंडक्शन ज्यादा है तो यहाँ पे लाने के बाद सुनेगा, नहीं सुनेगा तो बोन कंडक्शन ज्यादा है। ओके, अब बात करते हैं इन दो कंडीशन को हम बोलेंगे क्या। एयर कंडक्शन जब ज्यादा होता है, ठीक है, इस कंडीशन को बोलते हैं नॉर्मल कंडीशन, यानी रीनेज पॉजिटिव। अब ध्यान रखना, हमेशा पॉजिटिव जो है उल्टा होता है, क्लिनिकली अप्लाइड होता है, बट यहाँ पे नॉर्मल है पॉजिटिव होना रीनेज का। फाइन, अगर एसी कम है यानी हमें यहाँ नहीं सुन रहा, तो इसका मतलब बोन कंडक्शन ज्यादा है। अब ये बात ध्यान रखना, बोन कंडक्शन ज्यादा हमेशा तब होती है जब एयर से कुछ नहीं जा रहा, एयर कंडक्शन नहीं जा रहा, मतलब जो एनवायरमेंट का एक्स्ट्रा नॉइस है जब वो बंद हो जाता है तो कोई भी साउंड हमें ज्यादा सुनाई देता है, तो इसीलिए बोन कंडक्शन ज्यादा हो सकता है। राइट, ओके, तो रिनीज उसे बोलेंगे नेगेटिव। रिनीज नेगेटिव जब भी होता है तब होता है कंडक्टिव लॉस, यानी एयर कंडक्शन को बंद कर रखा है किसी वजह से, ये किसी भी वजह से हो सकता है, हम लास्ट में डिस्कस करेंगे कॉज क्या हो सकते हैं। ठीक है, तो ये हो गया रिनीज टेस्ट। वेबर्स टेस्ट क्या होता है, वेबर्स टेस्ट होता है लेटरलाइजेशन के लिए, दोनों तरफ इक्वल सुनाई दे रहा है। तो अगेन ट्यूनिंग फोक को वाइब्रेट करके सेंटर में रखेंगे और देखेंगे, सब्जेक्ट से पूछेंगे दोनों तरफ इक्वल है या नहीं है। राइट, तो अगर इक्वल है तो नॉर्मल है कंडीशन। ठीक है, अगर इक्वल है दोनों तरफ तो ठीक है, नॉर्मल है। अगर एक साइड ज्यादा है, फॉर एग्जाम्पल राइट साइड ज्यादा सुनाई दे रहा है, ये राइट साइड जो है यहाँ पे ज्यादा सुनाई दे रहा है, इसको यहाँ पे कम,
ओके, तो इस कंडीशन में क्या है, अब देखो इस बात को समझने की कोशिश करो। राइट साइड में ज्यादा का क्या मतलब है, यानी बोन कंडक्शन ज्यादा है, ठीक है। यहाँ हम सिर्फ बोन कंडक्शन कर रहे हैं, एयर कंडक्शन तो है नहीं, तो बोन कंडक्शन देख रहे हैं हम यहाँ पे। बोन कंडक्शन कब ज्यादा होता है, जब कंडक्टिव लॉस होता है। अभी मैंने बात की है, बोन कंडक्शन हमेशा तब ज्यादा होता है जब मास्किंग इफेक्ट नहीं रहता। तो यहाँ पे या तो सेम साइड कंडक्टिव प्रॉब्लम है ना, एक तो ये रीजन हो सकता है, या फिर दूसरा रीजन हो सकता है कि दूसरी तरफ हमें कम क्यों सुन रहा है, दूसरी तरफ हो सकता है नर्व की कोई डैमेज हो। तो दो कंडीशन होती है, या तो सेम साइड कंडक्टिव डेफनेस या अपोजिट साइड न्यूरल लॉस, ठीक है। तो ये जो दो कंडीशन है, ये कंडीशन हमें बताएंगी कि इस टेस्ट को हमें कैसे इंटरप्रेट करना है। लास्ट में हम जानेंगे इस बारे में, कुछ आपको एग्जांपल दूंगी और सिखाऊंगी आपको, लर्न करेंगे हम कि कैसे हम डायग्नोस करेंगे, राइट। ओके, नेक्स्ट इज शोबैक टेस्ट। शोबैक टेस्ट क्या होता है, बेसिकली शोबैक टेस्ट होता है कि एग्जामिनर और जो है सब्जेक्ट, उन दोनों का बोन कंडक्शन मैच करना होता है मेस्टोइड प्रोसेस पे रख के। तो पहले एग्जामिनर का चेक करेंगे बोन कंडक्शन, जब उसको सुनना बंद हो जाएगा तब पहले सब्जेक्ट का चेक करेंगे, सब्जेक्ट को सुनना बंद हो जाएगा तो एग्जामिनर अपने मेस्टोइड पे लगाएगा और सुनेगा और बेसिकली कंपेयर करेगा, ठीक है। तो ये जो टेस्ट है ये आपको बेसिकली बताएगा कि बोन कंडक्शन बेटर है, तो इसका मतलब उसको न्यूरल लॉस है कोई ना कोई, ठीक है। और बोन कंडक्शन नहीं सुन रहा यानी बोन कंडक्शन अफेक्टेड है। तो बेसिकली क्या है, शोबैक टेस्ट जो है वो बहुत ज्यादा इंटरप्रेट नहीं करते हम, मोस्टली हम रिनेज और वेबर का ही यूज करते हैं। तो क्योंकि कहीं ना कहीं नॉर्मल कंडीशन में भी ऐसा हो सकता है, और एग्जामिनर सबसे पहले एग्जामिनर का हियरिंग जो चेकअप है वो होना चाहिए, क्योंकि हो सकता है उसी का हियरिंग अफेक्टेड हो, ठीक है। आपको बाकी पता होना चाहिए एबीसी टेस्ट क्या होता है, एब्सोल्यूट बोन कंडक्शन टेस्ट। एब्सोल्यूट बोन कंडक्शन टेस्ट क्या होता है, शोबैक टेस्ट को ही अगर हम ईयर प्लग करके यानी एयर कंडक्शन को ब्लॉक करके फिर करें तो प्योरली बोन कंडक्शन होगा वो, उसकी वजह से जो है रियल बोन कंडक्शन पता करेगा, दैट इज एब्सोल्यूट एबीसी, ठीक है। तो ये हो गए टाइप ऑफ टेस्ट। अब हम देखेंगे कि टेस्ट को परफॉर्म कैसे करते हैं। हाय, तो अब देखेंगे रिनीज टेस्ट कैसे परफॉर्म करते हैं। रिनीज टेस्ट होता है यूनिलेटरल होता है, तो दूसरा ईयर जो है वो आपको हाथ से ब्लॉक करना पड़ेगा, ठीक है। रिनीज टेस्ट क्या होता है, सब्जेक्ट के आप बेसिकली आप ट्यूनिंग फोक यूज करेंगे 256 या 512 हर्ट्ज का ट्यूनिंग फोक यूज करेंगे, इससे कम यूज नहीं करना क्योंकि वो वाइब्रेशन के लिए यूज होता है, ठीक है। तो हम करेंगे कैसे रिनीज टेस्ट के लिए, बेसिकली इस टेस्ट में हमें बोन कंडक्शन और एयर कंडक्शन को कंपेयर करना है। एयर कंडक्शन मतलब एक्सटर्नल मेटर से वाया एयर टिम्पैनिक मेम्ब्रेन वाइब्रेट होगी, ऑसिकल वाइब्रेट होंगे और नर्व जो है स्टिमुलेट होगी कोक्लिया के थ्रू, राइट। और बोन कंडक्शन होता है जब सिर्फ बोन्स में साउंड प्रोड्यूस होता है, उसकी वजह से नर्व जो है स्टिमुलेट होती है। तो देखेंगे कैसे, तो ट्यूनिंग फोक यूज करेंगे, आप अपने पाम के ऊपर हीली सरफेस के ऊपर इसे स्ट्राइक करेंगे होल्डिंग फ्रॉम हियर, तो स्टेम से होल्ड करेंगे, ठीक है। ये बेस है, ये स्टेम है और ये प्रॉन्ज है इसके जो वाइब्रेट होंगे। करना कैसे है, इसको आप यहाँ पे जोर से ऐसे स्ट्राइक करेंगे और आप यहाँ पे मेस्टोइड प्रोसेस के ऊपर रख देंगे, उसे साउंड प्रोड्यूस होगा। आपको बोलना है जब वो साउंड प्रोड्यूस होना बंद हो जाए, उसे हियर होना बंद हो जाए, तब वो हैंड रेज करे। जैसे वो हैंड रेज करे तो आपको उसे एयर कंडक्शन चेक करने के लिए यहाँ पे ब्रिंग करना है और आपको सब्जेक्ट को साउंड सुनाई देगा। तो ठीक है, इसे ऐसे नहीं करना, इट शुड बी लाइक दिस। तो साउंड वेव्स आ रही हैं उसी के साथ में अलोंग इट। तो जब तक अगर यहाँ वो साउंड सुन पा रहा है, दैट मीन्स एसी एयर कंडक्शन इज बेटर, राइट। तो दिस इज नॉर्मल एंड दिस इज कॉल्ड रीनीज पॉजिटिव। रीनीज पॉजिटिव इज नॉर्मल कंडीशन, ठीक है। एबनॉर्मल कंडीशन में जब कंडक्टिव डेफनेस होगी तब जो है बोन कंडक्शन बेटर होगा, ओके। मतलब एसी में साउंड सुनाई नहीं देगा। इसका अप्लाइड हम लास्ट में जानेंगे। दिस इज रीनीज टेस्ट। नेक्स्ट इज वेबर्स टेस्ट। वेबर्स टेस्ट होता है लेटरलाइजेशन के लिए। सो अगेन आप यहीं से पकड़ेंगे, यहाँ पे वाइब्रेट करेंगे और सब्जेक्ट के फोरहेड में सेंटर में रख देंगे। तो सब्जेक्ट से पूछना है कि उसको दोनों ईयर में इक्वल सुनाई दे रहा है या नहीं। तो अगर लेटरलाइजेशन इक्वल है दैट इज नॉर्मल, ओके। इसका अप्लाइड हम बाद में जानेंगे। नहीं तो यूनिलेटरल अगर ज्यादा सुनाई दे रहा है, ठीक है। अगर ज्यादा सुनाई दे रहा है एक तरफ तो इसके दो कंडीशन हो सकते हैं कि या तो अब देखो वेबर में हम बोन कंडक्शन चेक कर रहे हैं सिर्फ, या एयर कंडक्शन चेक नहीं कर रहे। तो बोन कंडक्शन ज्यादा कब होगा, जब या तो कंडक्टिव डेफनेस होगा उस साइड,
या फिर दूसरी तरफ नर्व डैमेज होगा, इसलिए दूसरी तरफ नहीं सुनाई दे रहा, इसीलिए इस तरफ बेटर। ठीक है, तो हम थ्योरीज की बाद में जानेंगे। वेबर टेस्ट होता है ये। ओके, नेक्स्ट इज शॉबैक टेस्ट। शॉबैक टेस्ट होता है जब एग्जामिनर और सब्जेक्ट एक दूसरे का जो है बोन कंडक्शन कंपेयर करते हैं। मतलब आप वाइब्रेट करेंगे, सब्जेक्ट के मेस्टोड प्रोसेस पे रखेंगे, जब वो बोलेगा कि अब साउंड नहीं सुनाई दे रहा, तब जो है सब अगेन एग्जामिनर अपने मेस्टोड पे रखेगा। नहीं सुनाई दे रहा तो फाइन ओनली, अगर सुनाई दे रहा है तो इसका मतलब बोन कंडक्शन एग्जामिनर का कम है, उसका जो है एग्जामिनर का ज्यादा है, उसका कम है। ठीक है, तो इस चीज का इंटरप्रिटेशन हम बाद में देखेंगे तो कि क्या होता है। नेक्स्ट टेस्ट इज एबीसी, एब्सोल्यूट बोन कंडक्शन टेस्ट। एब्सोल्यूट बोन कंडक्शन सेम टेस्ट है शॉबैक टेस्ट, बस उसमें एयर कंडक्शन को ब्लॉक करेंगे ईयर प्लग करके। दिस इज सेम। ओके, तो दिस इज ऑल अबाउट टेस्ट। हम इंटरप्रिटेशन जानेंगे इन सारे टेस्ट की हम कैसे इंटरप्रेट करते हैं। थैंक यू। ओके, तो अब हमने देख लिया है कि एग्जाम परफॉर्म कैसे करते हैं। अब हम 2 केस देखते हैं डिस्कस करके और जानते हैं कि कैसे बेसिकली टेस्ट को इवेलुएट करके हम पता करेंगे कि कौन सा लॉस है, सेंसरी न्यूरल लॉस है या फिर कनेक्टिव लॉस है। ठीक है, तो ये 2 एग्जांपल्स हैं। ठीक है, आपको एक एग्जांपल मिला है कि वेबर्स टेस्ट जो है वो राइट साइड है और रीनियस टेस्ट जो है पॉजिटिव है दोनों तरफ, बायलेटरली है ना। रीनियस हम एक तरफ का एक बार करेंगे, यूनिलेटरल परफॉर्म करके देखते हैं, राइट, ब्लॉक करके दूसरे ईयर को। ओके, तो बेसिकली क्या है, वेबर्स टेस्ट राइट साइड है, मतलब उसे राइट साइड ज्यादा सुनाई दे रहा है। अब इस बात के 2 ही मतलब बनते हैं। ठीक है, या तो राइट साइड का कंडक्टिव लॉस है, राइट कंडक्टिव। ठीक है, तो हम ऐसे इंटरप्रेट नहीं करेंगे, ये तरीका है इंटरप्रेट करने का, या तो राइट कंडक्टिव है या फिर लेफ्ट साइड जो है न्यूरल लॉस है, सेंसरी न्यूरल लॉस। अब ये हमारी 2 अजम्पशन है, पता कैसे करेंगे, रीनियस टेस्ट से। अब रीनियस टेस्ट ने बताया कि दोनों तरफ पॉजिटिव है, मतलब दोनों ही तरफ एसी बेटर है बीसी से, एयर कंडक्शन बेटर है, यानी कंडक्टिव लॉस तो है नहीं। तो इसने क्या कहा कि दोनों ही तरफ राइट और लेफ्ट जो है एसी इज बेटर देन बीसी, एसी इज बेटर देन बीसी। अब इस कंडीशन को आप इंटरप्रेट करके इजीली बता सकते हैं कि कंडक्टिव लॉस तो है नहीं, यानी ये कंडीशन तो है खराब, ये कंडीशन है गलत। इसका मतलब आंसर क्या रहा, तो आंसर आता है लेफ्ट साइड न्यूरल लॉस। तो इस तरीके से हम इंटरप्रेट करेंगे, बहुत ही आसान है, आप लिख के देखिए, समझ के देखिए, फिर करिए। ओके, अब दूसरी कंडीशन डिस्कस करते हैं। देखो, दूसरी कंडीशन है कि वेबर जो है, वेबर टेस्ट जो है वो राइट साइड ही है, सेम टू सेम, तो वेबर टेस्ट राइट साइड ज्यादा है। अगेन वी हैव 2 कंडीशन, राइट कंडक्टिव और लेफ्ट न्यूरल लॉस, है ना। इंटरप्रेट तो वैसे ही करेंगे ना हम, तो सेम साइड या तो कंडक्टिव लॉस होगा। अब इस बात को समझ लो, रटो मत। ठीक है, तो अगर राइट साइड ज्यादा हो रहा है, बोन कंडक्शन ज्यादा होने का मतलब है कि एयर कंडक्शन खत्म हो रखा है मास्किंग इफेक्ट की वजह से, और एक्स्ट्रा नॉइज सुनाई नहीं दे रहा, इसीलिए बोन कंडक्शन ज्यादा है। या फिर इधर नर्व डैमेज है जिसकी वजह से इधर की जो है कंडक्शन कम हो रखी है अपने आप ही, मतलब इधर हियरिंग ही कम हो रखी है। तो इन दोनों कंडीशन में आंसर क्या मिलेगा, वो रीनीज बताएगा अगेन, राइट। तो रीनीज टेस्ट जब हमने किया तो राइट साइड मिली नेगेटिव और लेफ्ट साइड मिली पॉजिटिव। तो लेफ्ट साइड पॉजिटिव का क्या मतलब है, अगेन फिर से इंटरप्रेट करते हैं इस चीज को दोबारा से लिख के, राइट कंडक्टिव हमें पता करना है और लेफ्ट न्यूरल पता करना है, इन 2 कंडीशन में पता करना है। तो अब रीनीज ने क्या बताया, हमें क्या इन्फॉर्मेशन दी है कि जो राइट साइड है वहां नेगेटिव है। नेगेटिव का क्या मतलब है बच्चों, पॉज करके बताओ जरा। नेगेटिव का मतलब है एसी जो है वो कम है बीसी से, और पॉजिटिव जो है लेफ्ट साइड का वो बताता है कि एसी जो है ज्यादा है बीसी से। ये जो है इंटरप्रिटेशन है। अब मुझे बताओ, एसी ज्यादा है और यहाँ पे एसी कम है, ठीक है, तो कंडीशन कौन सी हुई इनमें से, ऑब्वियसली यहाँ जो है अगर नेगेटिव है, ये एसी अगर कम है, बोन कंडक्शन ज्यादा है, तो इसका मतलब कहीं ना कहीं कंडक्टिव लॉस है ना, समझ रहे हो ना, कंडक्टिव लॉस है तभी एयर कंडक्शन अफेक्टेड है। तो दिस इज ट्रू हियर। तो यहाँ है राइट कंडक्टिव लॉस और यहाँ है न्यूरल लॉस। तो इस तरीके से हम इंटरप्रेट कर सकते हैं कि कौन सा लॉस है। तो न्यूरल लॉस होगा, नर्व डैमेज हो जाएगी तब होगा ऑब्वियसली। लेकिन कंडक्टिव लॉस का क्या मतलब समझ रहे हो आप, या तो यहाँ पे वैक्स कलेक्शन हो गया है जिसकी वजह से कंडक्टिव लॉस है ना, या फिर यहाँ पे पस भर गया है, तो इसको बोलेंगे वैक्स कलेक्शन, इसको बोलेंगे ओटाइटिस मीडिया, ठीक है। या फिर यहाँ पे बोन्स में भी इन्फ्लेमेशन हो सकती है, स्क्लेरोसिस हो सकता है बोन में, ओटोस्क्लेरोसिस बोलेंगे उसे, ओटोस्क्लेरोसिस,
तो ये कंडीशन होती है जिसकी वजह से कंडक्टिव डेफनेस हो सकती है, फैक्स कलेक्शन, ओटाइटिस मीडिया, ओटोस्क्लेरोसिस। तो ये कॉज हैं हमारे कंडक्टिव डेफनेस के। तो इस तरीके से हम बड़ा आसानी से इंटरप्रेट कर सकते हैं कि कंडक्टिव डेफनेस है या फिर न्यूरल डेफनेस। थैंक यू सो मच, आई होप आपको समझ आया होगा। कोई क्वेरी है तो यू कैन कमेंट बिलो, ऑलवेज मोस्ट वेलकम फॉर क्वेरीज। थैंक यू सो मच, बाय बाय।